बॉब मार्ले की लाइन है कि तुम कहते हो कि तुमको बारिश पसंद है, लेकिन उसके नीचे चलने के लिए तुम छतरी का इस्तेमाल करते हो। तुम कहते हो कि तुम्हें सूरज से प्यार है, लेकिन जब वो चमक रहा होता है तब तुम छाया चाहते हो। तुम कहते हो कि तुम्हें हवा से प्यार है, लेकिन जब वो आती है तो तुम अपनी खिड़कियों को बंद कर देते हो। इसलिए जब तुम कहते हो कि तुम्हें मुझसे बेइंतहा इश्क है, न जाने क्यों मुझे डर सा लगने लगता है।